पसंद तो अब भी हो तुम, पसंद तो अब भी हो तुम, पर पाने की ख्वाहिश से ही अब मैं मुंह मोड़ आई हूँ। और ऐसे कुछ लगाव से अलगाव के इस सफर पर मैं बहुत दूर निकल आई हूँ। है और ये मेरा प्रोफेशन भी है, मुझे इसमें डर नहीं लगता। लेकिन मैंने आपको पहले अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि भावनाएं व्यक्त करने में बहुत ज्यादा डर लगता है। मेरे को स्पेक्स लगी हुई, मैं आज पहन कर नहीं आई ताकि आप में से किसी से मेरी नजरें ना मिले, मैं देख ना पाऊं और मुझे वो डर ना लगे जो मैं आज आपके सामने बयां करने वाली हूँ। खैर, ये थोड़ा सा डर है उन घर चलाने वाले लड़कों का, और डर से ज्यादा अब वो चुप हो गए हैं, तो उस पर मैंने कुछ लिखा है। जो भी घर चलाने वाले लड़के यहाँ पर हैं वो प्लीज सुने और बाद में मुझे बताए भी जो भी उसमें गलती या सुधार हो सकता है। खेल खिलौनों से नजरें हटा, दाल चावल का भाव लगाने वाले, मनपसंद की परिभाषा बदलकर मनमर्जी पर सबकी सर झुकाने वाले, घर चलाने वाले ये लड़के। खोए बचपन से मुंह मोड़ चुके हैं, मर्द को दर्द नहीं की जो सीख मिली वो प्यारी माँ का पर्दा भी अब छोड़ चुके हैं। भावनाएं तो बहुत सी सहमी हुई हैं, भर आई जो निगाहें, हर बार वो फेर चुके हैं घर चलाने वाले ये लड़के। पूछा कभी किसी ने उदासी के पीछे क्या बात रही, मुस्कुराकर जिम्मेदारी का बोझा उठाने वाले इन लड़कों ने कहा यही है जो जैसा है सत्य है और सही है। वो वक्त बीत गया जब लाडले थे ये शोर मचाने वाले, कमबख्त उम्र ने ऐसी नजर लगाई, हिसाबों की किताब भी वसूली पर उतर आई। कभी खर्चों से ज्यादा जेब से लुटाने वाले लिख रहे हैं पाई पाई कहां से आई कहां लगाई, घर चलाने वाले ये लड़के। छुप छुप कर कहानी वो अपनी सुन रहे हैं, छुप छुप कर कहानी वो अपनी सुन रहे हैं, जानते हैं 100% सच है सब, पर घर के लिए वो सही चुन रहे हैं। आंसू छिपाकर भाव कठोरता के चेहरे पर लगाने वाले, आंसू छिपाकर भाव कठोरता के चेहरे पर लगाने वाले, अक्सर घर घर खेलने से वंचित रह जाने वाले, चुपचाप एक दिन बन जाते हैं घर चलाने वाले। मैं वैसे कोई और कविता पढ़ने वाली थी, बट मौके का फायदा कौन नहीं उठाता और मुझे तो मंच बहुत पसंद है, तो एक और कविता मैं यहाँ पर अगर वक्त है तो। ये डिटैचमेंट पर लिखी गई एक कविता है। इसे अपनाने में बहुत वक्त लगता है। जब हम एक सफर पर निकलते हैं तो बहुत से पड़ाव आते हैं। डिटैचमेंट भी एक वैसा ही सफर है। आप रिश्ते में होते हैं लेकिन आप पड़ाव के साथ साथ डिटैचमेंट को अपनाते हैं, यानी अलगाव को। लगाव से अलगाव के सफर पर मैं बहुत दूर निकल आई हूँ। आसान तो साथ रहना नहीं था, न जाने क्यों वियोग से डरती आई हूँ। बढ़ जाऊं आगे ये पूछा बार बार, बढ़ जाऊं आगे ये पूछा बार बार, रोका ही नहीं तो कभी कैसे रुक जाऊं इस बार। जाना मेरा बस यूं ही नहीं हुआ है, मैं तो हर कदम पर आगाह करती आई हूँ। लगाव से अलगाव के इस सफर पर मैं बहुत दूर निकल आई हूँ। नहीं मुझे कोई अफसोस नहीं है मेरे जाने का, रास्ता अब बंद हो चुका है मुझे खोकर पाने का। जानती हूँ तुम्हारे रोने और रोकने की हद को भी, जानती हूँ तुम्हारे रोने और रोकने की हद को भी, ना होगा तुमसे इंतजार जितना मैं करती आई हूँ। लगाव से अलगाव के इस सफर पर मैं बहुत दूर निकल आई हूँ। थम जाओ, बीते कल में जो हुआ उसे भूल जाओ, हर बार किया जो तुमने मुझे मनाने को वही दोहराओ। अपनी ही गलती पर गुस्सा कर महीनों तक रूठ जाओ। किस्सा बेवक्त हर बेरुखी का मैं पीछे छोड़ आई हूँ। याद रखना मुमकिन नहीं मेरा लौट आना, क्योंकि लगाव से अलगाव के इस सफर पर मैं बहुत दूर निकल आई हूँ। वापस तो तुम फिर आओगे, मेरा जाना अपने अहम पर कैसे सह पाओगे। ठहरोगे कुछ दिन मुझे गले से भी लगाओगे, जब हो जाएगी मेरे यकीन की इंतहा। मैं तो राजी हूँ पर माँ बाप नहीं माने, यही समझाओगे। आदत भूलने में वक्त लगता है, आदत भूलने में वक्त लगता है, मैं भूल गया हूँ ये कहते हुए अलगाव ही दोनों के लिए बेहतर है, तुम मुझे यही बताओगे। शर्त लगाए बैठे हो अपने अहंकार से, तुम शर्त लगाए बैठे हो अपने अहंकार से, जाना मेरा हो पर बिना तुम्हारी हार के। साथ रहने के वादों से छोड़ देने के इरादों तक,
साथ रहने के वादों से छोड़ देने के इरादों तक, माफ न जाने तुम्हें कितनी बार करती आई हूँ। पसंद तो अब भी हो तुम, पसंद तो अब भी हो तुम, पर पाने की ख्वाहिश से ही अब मैं मुंह मोड़ आई हूँ। और ऐसे कुछ लगाव से अलगाव के इस सफर पर मैं बहुत दूर निकल आई हूँ।